जाना चाहिए पूरा। आपको भी आप लोग ये हैवेल्स कंपनी के आदमी है कि तनख्वाह कंपनी देता है? पहले जुनो मोटर में क्या हो गया? इतना जल्दी होना नहीं चाहिए। हो जाता है ना। विपणन और विपणन होते घर में हमारी तो ना घर में उड़वा वहाँ मर रहा है। वो मोटर खोलो बोले चिकन विपणन ध्यान लगा पूरा खेल में। ओके खोल बोलवा नहीं वाला मैं कि बोल ले ले बोल ये वीडियो में बना बन रहा है। मैं थोड़ा रखे तो कौन सी खराब है? वो खराब नहीं है। वो कंडेंसर में तो जलिए गया है। कौन ऊपर वाला? एक बैटरी टाइप का नहीं रहता? नहीं ना बैठ लो कौन ये बच्चे चल गया ना वही तो